सबको परेशान कर दिए गाइस। गुड मॉर्निंग। आज है मेरा पहला दिन। एकदम लंबा लंबा गाड़ी सीखने का विचार है। गाड़ी सीखने फील्ड में मज़ा आएगा। गाड़ी हो गया गाइस स्टार्ट। रोड हो गया खाली। आली रे आली दे ताली। सीख भाई ना, कुछ तो सीखेंगे, सब सीख जाएंगे। गियर चेंज करना सीखेंगे। लो गाइस दर्शन कर लो। ऐसा ब्लॉगर मिलेगा जी कहीं सुबह सुबह दर्शन करवा के। देख लो ठीक है। ऊपर उठा। चला जाएगा। एक्सीलेटर पर कंट्रोल रखना, ज़्यादा मत दबाओ। अभी मजा आई। फिलहाल अभी स्टीयरिंग कंट्रोल करना सीखो। एक्सीलेटर हल्का हल्का ऐसे चलाओ। इतना फील्ड कितना छोटा होगा ना। हाँ बहुत छोटा। गाइस मैं हाईवे पे चलाने लगा एक दिन में। हाईवे पे चला के हेवी ड्राइवर हो गया। यस। साइड वाली बायां दाहिना साइड अपन वजन नहीं करता। दाहिना साइड होता किधर है? इंडिया में अपना नहीं है साइड, होने से आने वाला गाड़ी का। इंडिया में राइट में लेफ्ट साइड। लोटा लगे। गांव में चला रहा हूँ गाइस। एक के बतिया बोले रहता है। गुडू डिस्ट मारो डिस्ट। जैसे तो चलो ट्रैक्टर चढ़ाई चढ़ना है धीरे चढ़ना। ओके सर, जैसा आप बोले। बहुत भयानक चढ़ाई है वहाँ। ओके सर, ले लेगा के बाद ना ना वो ट्रैक्टर में क्या चलो बंद हो सकता है गाड़ी। हल्का हल्का नहीं होने देंगे बस। नहीं हुआ बाहर। हिरन कांड करेगा का। जैसे बाइक सीखल था ना वैसे सीख जाएगा तुम। इस बाइक चुरा के सीखोगे, जब चुरा के ले जाएंगे। समस्या है जी। गाइस आपका ब्लॉगर गाड़ी सीख रहा है, आपको घुमाएगा, बस कमा के लेके दे देना। इतना सब्सक्राइब कर दो ना गाइस कि एक बार में डिफेंडर ले ले। के स्पीड में चलाने वाला ड्राइवर रॉक कर रहा है गाइस। काम नहीं करना जल्दी। नहीं डालना बढ़िया।
गाइस, सन जोसेफ स्कूल है पूरे कुटुम्बा प्रखंड में एकमात्र स्कूल है, सन जोसेफ पब्लिक स्कूल। 10+2 मान्यता स्कूल है, ये CBSE से है। आहरा कहा जाता है नदी वाला के। ठीक भाई, गलती बोल रहे। नहर आहरा गुड मॉर्निंग गाइस। इतना गाड़ी सीख लिए हम, बहुत चला लिए हैं, अब चलाएंगे कल। बहुत मज़ा आया एकदम। मक्खन लियन चल रहा था, मक्खन लियन। अरे एगो पैरवा लग रहा है कि मेरा सुन हो गया क्लच दबा लेकिन बहुत मज़ा आया। पूरा उबड़ खाबड़ ऑफ रोडिंग सब की, हाईवे पर चला है, गाँव में चला। कल से पहले उठेगा और एक्सरसाइज करिएगा ना, ठीक है? देखते हैं, आज तो हम हैं, बाकी दिन देखते हैं कैसे उठते हैं आप। आइए हाँ दौड़िए नहीं चलिए चलिए। हम बनाएंगे गाइस बाइसेप और ट्राइसेप खड़ा होकर। सुबह सुबह एक्सरसाइज करना चाहिए गाइस, सुबह एक्सरसाइज। और एक बहुत ज़रूरी बात, आपने देखा कि हम गाड़ी चलाएं, लेकिन वो मेरा पहला दिन था उतने दूर तक का, तब हम सीट बेल्ट नहीं लगाए थे। लेकिन आप ऐसा मत करिएगा, आप ज़रूर सीट बेल्ट लगाइएगा। क्या कि हम दो लोग रखे थे, मतलब मेरे दो भैया थे जिनको अच्छे से आता था गाड़ी चलाने, इसीलिए हम उतना अच्छे से ध्यान नहीं दिए थे, सीट बेल्ट नहीं लगाए थे। लेकिन आप लोग को ज़रूर लगाना है, मेरी तरह नहीं लगाइएगा तो फिर सुनाई दिया सबको ना। ड्राइविंग करते वक्त सीट बेल्ट लगाना है। मेरा तो उतना दूर का पहला दिन था, इसीलिए नहीं लगाए थे, लेकिन आप लोग को ज़रूर लगाना है। बॉडी देखोगे, बॉडी ये देखो मेरा बॉडी, पसीना देख रहे हो, पसीना कितना बाइसेप देखोगे, बाइसेप कुछ नहीं है। पता नहीं ये वर्कआउट पता नहीं कितने महीने बाद कर रहे हैं, कम से कम तो 6-7-8 महीना आराम से हो गया होगा। कुछ है ये नहीं है हो, जो थोड़ा बहुत बम्प हुआ वही है खाली। देखो अब जाके नहाएंगे यार। ये देखो उधर खेत जोता रहा है वहाँ पे, और इधर खेत में पानी पट रहा था कल, इधर पूरा पट गया है, पता नहीं किसका खेत है। इधर पट गया है, इधर बचा हुआ है, और वहाँ शायद मुर्गा फार्म बन रहा है, मुर्गा चुराएंगे। स्कूल बच्चे स्कूल जा रहे हैं। बबू उसको डांटना उसको, डांट के भगा, बोल के भाग। हाँ देखिए, डांट के भगा। तो हे गाइस, मैं नहा लिया, थका हुआ था बहुत। उसके बाद तो फिर सोया पहले अच्छे से एकदम, उसके बाद अभी ब्रश किया, वॉशरूम गया और नहा लिया एकदम। अब मस्त फ्रेश लग रहा है। और ये देखो ये सुबह से रखा हुआ था मेरे रूम में, भाभी रख दी थी, खाने को बोली थी सुबह ही। हम बोले कि सोएंगे उठेंगे उसके बाद खाएंगे, चला अभी तक नहीं खाएं, अब जाकर खाएंगे इसको। हम वो गुड्डू नहीं है जो लिबिर करते थे, हमको चाहिए फुल इज्जत। रोज़ सवेरे रूम में पहुंच जाना चाहिए। अब मस्त AC ऑन करके बैठ। रानी हो गई है गाइस बहुत गंदी, इसको अब थोड़ा नहवाना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले इसको थोड़ा झाड़ना पड़ेगा ताकि हम अच्छे से बैठ जाएं। इसको धुलवाते हैं तब ये चमकेगी एकदम हीरोइन टाइप। वो तो हीरोइन है, ये है। ये वादा तुमसे क्रिकेट खेल रहे हैं, क्रिकेट फील्डिंग कर रहे थे, अच्छा फील्डिंग कर रहे
फील्डिंग करी थला। चलिए चलिए गाड़ी धोवाना है। ये है गाइस अम्बा का क्रिकेट, मतलब अम्बा का नहीं, इधर उधर लड़के लोग का, पूरा अम्बा का थोड़ी है। देखो उधर बैठा है, लगता है बैटिंग टीम बैठा है उधर, अब आके फील्डिंग खट रहा है। ये देखो आलोक भैया को धूप में फील्डिंग खट रहा बेचारा। उधर है आधा। लोग भैया बैटिंग कर रहे हैं गाइस। पूरा यार बहुत बहुत गर्दा उड़ता है, यहाँ नहीं वहाँ नहीं। जी बॉलवा का नहीं खेल लिए हैं। आज ही नया बॉल लिया है, एक गेंदा मात्र खेले, एक गेंदा खेले, 6 ओवर फील्डिंग किए, 2 ओवर नॉन स्ट्राइक पर रहे हैं। काफी नया गेंदा खरीदना है। छत पर कर रहा है, बॉल गिरा नहीं है, छत पे है, यहाँ से मतलब। हाँ दुख है ना। चलिए चश्मा छीन लिए गाइस। तो गाड़ी गाइस धुलने आ गई है इधर। ये दिख रहा है टूटल, वहां से कोई यहीं कूदा दिया था तो टूट गया। साबुन सरफ मरा रहा है गाइस, बड़ा डिजाइन वाला। किसी का बॉल आ गया है गाइस इधर, और ढूंढने नहीं आया अभी तक। और लोग भी अपन चक्कर में गेंदवा मार ले। बॉलवा है कने, मैंने कुछ शर्म लाज नहीं है ना एकदम। लइकन का गेंदा लगी एकदम, देखी थी ना, आ खोजे लगी उन्हें, चल गई थी, खाली गेंदा लगी। हट धोआ पोछा एकदम पॉलिश बना कर टंच है गाइस गाड़ी। देखो सामने हम दिख रहे हैं, हवा ववा भी लिया के एकदम मस्त है। गाड़ी नहीं पसंद करते हैं, ये ग्लैमर है, बस गाड़ी का कमी है। गाय वो भी है। ये गाइस अम्बा का मछली मार्केट, रियल वाला मछली मार्केट, अल्लाह वाला। हम लोग गाइस बहुत दिन से भूखे थे, प्यास तो इतना लगा था कि 1 साल पहले पानी पिए थे। जा रहे हैं रेस्टोरेंट में, बस पानी पिए। हम आ गए गाइस अमेजिंग रेस्टोरेंट में। अम्बा का लगता है ये पहला या दूसरा अमेजिंग रेस्टोरेंट है। अरे बढ़िया है, इसमें फोटो शूट करें। देखो यार किस काम के लिए लाए थे आपको। देखिए आप खाएंगे, हम लोग आप देखिए खाली शांति से हम लोग खाने के लिए आएगा। इस बोरों में आए पेट भर कर कुछ खा लिया गाइस, और शौक नहीं लिया। पैसा कम दे रहे हैं तो उसका फोन है बनाया लगा रेक पे उतरेगा नहीं जब तक इसमें दाग नहीं पड़ेगा। या तो कोई बढ़िया मेहमान ना घरे आ जाए। इसको हमने दिया बोला ऐसा नहीं लेते हैं, इससे फ्रिज में रख लेगा, ये अपना खाएगा। चॉकलेटी वाला ले लीजिए ना, खाइए हार्ड, लड़की के हार्ड कोई चॉकलेट ऐसी नहीं पसंद होता। ले ली कोई है नहीं था गाइस। ठीक है देखो आगे। ये है गाइस बड़ा वाला आइसक्रीम और ये छोटा वाला। हम चल रहे हैं अब घर। बैठा पीछे भीन जाता है, एक के बतिया बार बार ना बोल दी। चलिए रुक जाइए। कैसा स्वाद लग रहा है आइसक्रीम का? हीरो आई आइसक्रीम वहाँ कैसा लग रहा है? बढ़िया लगा? जार लगी, अच्छा लग रहा है? जार गलो बाय। बड़ा बढ़िया लग रहा है गाइस। है गा
देखो तो ये आइसक्रीम ये आपने कभी देखा नहीं होगा। बाप दादा ना खैल पान दांत नहीं पक। बुगू जा रही है घूमने गाइस। बुगू आओ जल्दी आओ। बुगू पधार रही है माहेशमती कपार पे बैठ के आ रही है और खूब खुश मजा हुई थी। ऐसा चीज खा लिया ना गाइस कि बना दिया पेट में गैस। अब लग रहा है कि साला कब हगें, इसीलिए हमको पीना पड़ रहा है कोका कोला। कोका कोला पियेंगे तो थोड़ा बढ़िया मिजाज बढ़िया हो जाएगा। ये गाइस ये टॉर्च नहीं, इसको टॉर्चा कहेंगे। इसका ज़रा पावर देखना, देखो कहाँ तक जा रहा है। ये देखो, ये देखो, देख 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 देख, पकड़ लिया पकड़ लिया पकड़ लिया। तो गाइस मेरी भाभी बना रही है लिट्टी। अच्छा सत्तू वाला लिट्टी है भाभी। पनीर है इसमें, लिट्टी और पनीर। पनीर बनाई है आप पूरा यार बोली था। मैं जा रहा हूँ यार अपने रूम में ठंडा पानी लेकर, क्योंकि शॉर्ट्स के लिए एडिटिंग भी तो करना होगा ना। शॉर्ट्स वीडियो एडिट करूँगा फिर पोस्ट करूँगा 10 बजे। और मिलते हैं कल के व्लॉग में।